खुदा के ऐसे एनिमल्स जिनमें छुपी है सुपर पावर। सबसे पहले बेसिलिस्क लिजर्ड। इसे आम छिपकली समझने की गलती मत करना, क्योंकि यारों जब ये डरती है या खतरा महसूस करती है तो ये सीधे भचाक से पानी में जंप कर देती है। अब इसकी सुपर पावर ये है कि ये पानी में डूबती नहीं है बल्कि पानी के ऊपर दौड़ लगाती है। सच में यारों खुदा ने इसके पैरों को ऐसा डिजाइन किया है कि जब ये पानी पर तेज दौड़ती है तो पानी इसकी बॉडी को नीचे नहीं खींच पाता। एकदम मस्त पावर है। सेकंड यारों टूरीटॉप्सिस डॉर्नी। ये असल में एक जेली फिश है और इसकी सुपर पावर सबसे खतरनाक है। वैज्ञानिक मानते हैं कि ये बायोलॉजिकली एक इमॉर्टल है, मतलब ये बूढ़ी होकर मरने की बजाय फिर से अपने आप को बच्चा में तब्दील कर लेती है। इसे खुदा ने एक ऐसी सुपर पावर दी है जिससे ये अपनी लाइफ साइकिल को बार बार रिसेट कर सकती है। अगर ये किसी बीमारी, शिकार या एनवायरनमेंट की वजह